हेलो फ्रेंड्स, वेलकम आपका हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम जानेंगे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जिसमें आप जो है कि 100 से ज़्यादा कोर्सेज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री, और फ्री में आप ट्रेनिंग कर सकते हैं और बहुत सारे बेनिफिट्स हैं अगर इस योजना के तहत आप कोई भी कोर्स करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें कैसे एडमिशन लेना है, कितने ईयर का कोर्स होता है, क्या क्या होता है, तो पूरी फुल डिटेल में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखते रहिए। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में। तो फ्रेंड देखिए, यह जो योजना शुरू की गई थी, यह प्रधानमंत्री जी के द्वारा 2015 में स्टार्ट की गई थी। और इसका उद्देश्य मुख्य रूप से यह था कि जो लोग अभी जिन लोगों की पढ़ाई छूट गई है, बहुत सारे इंडिया में ऐसे बच्चे हैं जो कि इंटर के बाद नहीं पढ़ पाए, बहुत सारे कारण हो सकते हैं, तो उन लोगों को जो है कि ट्रेनिंग देना, आगे पढ़ाना और उनको रोज़गार दिलाना। तो फ्रेंड्स, इंडिया में बहुत सारे लोग अभी भी बेरोज़गार हैं, तो उनके लिए भी इस योजना के अंतर्गत उनको भी फ्री में ट्रेनिंग और उनको रोज़गार दिलाया जाता है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब देख लेते हैं कि इस योजना में एडमिशन कैसे होता है, क्या है इसका प्रोसेस और कितने टाइप के कोर्स हैं और क्या है डिटेल्स इसकी पूरी जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम बात करते हैं कि आप इसमें एडमिशन कैसे लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आप कौशल विकास योजना में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो सबसे पहले क्या करना होगा आपको कि आपके अपने गांव या शहर के पास में जो भी कौशल विकास योजना का जो ऑफिस है वहां पे जाना होगा, और आपको जो भी कोर्स करना होगा उस हिसाब से आपको जो है कि रजिस्ट्रेशन कराना होगा, 3 महीने का, 6 महीने का या 1 साल का। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि यहाँ पे सबका एडमिशन नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें कुछ क्राइटेरिया है, जिसको जो लोग उस क्राइटेरिया को पूरा करेंगे उन्हीं का एडमिशन होगा। तो फ्रेंड चलिए हम बताते हैं कि वह क्राइटेरिया क्या है। तो फ्रेंड देखिए, नंबर 1 पे जो है वह है कि आपको भारत का निवासी होना चाहिए, और दूसरे नंबर पर जो है वह यह है कि केवल वही व्यक्ति अप्लाई कर सकता है एडमिशन के लिए जिसकी पहली जॉब हो। जी हाँ दोस्तों, जो लोग इससे पहले जॉब कर चुके हैं, अभी उन्होंने छोड़कर वो सोच रहे हैं कि हम इसमें एडमिशन लेके और एक अच्छी जॉब पालेंगे, तो उनका एडमिशन नहीं होगा इसमें। जी हाँ दोस्तों, और तीसरी जो क्राइटेरिया वह यह है कि आपको 12th पास होना ज़रूरी है, तभी इसमें एडमिशन आप ले सकते हैं। और चौथा जो चीज़ है वह है आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास, 2 फोटोग्राफ होने चाहिए पासपोर्ट साइज़ के, और एक कार्ड और होना चाहिए, आधार कार्ड या कोई और आपके एक फैमिली मेम्बर का होना चाहिए, तभी आपका इतनी चीज़ अगर आपके पास है, आप इस क्राइटेरिया को पूरा करते हैं तो आपका एडमिशन 100% इसमें हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात करते हैं कि इसमें कितने कोर्स हैं। तो फ्रेंड्स, कोर्स की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा कोर्स है, लगभग 100+ कोर्स हैं। और फ्रेंड्स, हर क्षेत्र में बहुत प्रकार के कोर्स हैं, जैसे एग्रीकल्चर में 10 टाइप के कोर्स हैं, और फिर ऑटोमोटिव में ले लें तो उसमें भी 10 टाइप के कोर्स हैं। फिर उसके बाद जो है कि ब्यूटी एंड वेलनेस में ले लें तो इसमें 7 टाइप के कोर्स हैं। बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विस एंड इंश्योरेंस में 6 टाइप के कोर्स हैं। मतलब जितने भी टाइप के जॉब आते हैं उतने टाइप के कोर्स इसमें दिए गए हैं, और आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप इसमें कोर्स चूज कर लीजिएगा और एक आप अच्छा कोर्स करके एक अच्छी जॉब पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी योजना है सरकार की है कौशल विकास योजना, क्योंकि यह जो योजना है फ्रेंड्स, यह फ्री ऑफ कॉस्ट है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस योजना के अंतर्गत कोई भी कोर्स करते हैं तो आपको वह कोर्स मुफ्त में कराया जाता है, और साथ में आपको मुफ्त में ट्रेनिंग भेजी जाती है। जी हाँ दोस्तों, यह सरकार की जो योजना है यह बहुत ही अच्छी योजना है। साथ में एक चीज़ और फ्रेंड्स, कि आपकी स्कॉलरशिप भी आती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस योजना के अंतर्गत कोई कोर्स करते हैं, मान लीजिए 1 साल का, तो आपको जो है कि 1000 से 8000 रुपये तक की आपकी स्कॉलरशिप भी आ जाती है। तो फ्रेंड्स, सेंटर की बात करें तो इसके जो सेंटर है वह इंडिया के लगभग हर एक स्टेट में है, और स्टेट के हिसाब से इसके सेंटर डिवाइड किए गए हैं। यहाँ दोस्तों, जैसे आंध्र प्रदेश है तो आंध्र प्रदेश में 61 सेंटर बनाए गए हैं। आसाम है तो वहाँ पे 43 बनाए गए हैं। उसी तरह बिहार है तो बिहार में 80 सेंटर बनाए गए हैं। उसी तरह हरियाणा है तो हरियाणा में 155 सेंटर बनाए गए
हैं। और बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में लगभग 125 सेंटर हैं इसके। जम्मू एंड कश्मीर में 44 सेंटर हैं। और यूपी की बात करें तो यूपी में सबसे ज़्यादा सेंटर इसके बनाए गए हैं, 356 सेंटर। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा इसके सेंटर यूपी में है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके घर के आसपास कोई कौशल विकास योजना का सेंटर है तो आप वहाँ पे चले जाइए और वहाँ पे आप पता कर लीजिए कि कितने टाइप के कोर्स यहाँ पे कराए जा रहे हैं, और आप जो है कि अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप उसको कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, यह बहुत ही अच्छी योजना, और यहाँ पे सबसे अच्छी बात यही है कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जा रहा है। अगर फ्रेंड्स आप इससे कोर्स कर लेते हैं तो आप रोज़गार मेला में जा कर के एक अच्छी जॉब पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा कि आजकल रोज़गार मेला बहुत ज़्यादा लग रहे हैं और सरकार भी इस पे काफ़ी ज़्यादा जोर दे रही है रोज़गार मेला लगाने के लिए। तो फ्रेंड्स, सरकार का मेन उद्देश्य ही यही है कि जितने भी स्टूडेंट कौशल विकास योजना से निकल रहे हैं ट्रेनिंग करके, उनको एक अच्छी जॉब दिलवाना। फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो को स्टॉप करते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।